दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज बहुत दिन बाद बिहार में बारिश हो रहा है। बहुत कड़ा धूप के बाद देखिए बारिश हो रहा है। मैं वीडियो ले रही हूँ। मेरा पोता बारिश में स्नान कर रहा है और मैं सभी पौधे को जो अंदर भी था उसको भी मैंने बाहर निकाल दिया है। देखिए बारिश क्योंकि बारिश के पानी में बहुत सारे विटामिन रहते हैं, विटामिन तत्व रहता है। बारिश के पानी पौधे के लिए अमृत के समान है। इसलिए मैं जो भी अंदर भी पौधा रखी हुई थी उसको भी मैं बाहर निकाल दी। और देखिए मेरा पोता जो है तो बारिश का आनंद ले रहा है।